Today we will learn the sound of I, J, K, L and how to write the alphabet I, J, K, L in proper line. Okay, so first we learn sound. I. The sound of I is E, igloo. Next, J. The sound of J is J, jug. Next, K. The sound of K is K, kite. L. The sound of L is L, leaf. Okay. See carefully how to write I, J, K, L in proper line. First I. स्टैंडिंग लाइन, रेड लाइन से ब्लैक लाइन तक. ओके. फिर एक छोटा सा स्लिपिंग लाइन रेड लाइन के ऊपर, स्टैंडिंग लाइन के ठीक ऊपर, और एक छोटा सा स्लिपिंग लाइन सेकेंड वाले ब्लैक लाइन के ऊपर, स्टैंडिंग लाइन के ठीक नीचे. आई. नाउ जे. सबसे पहले रेड लाइन के ऊपर एक स्लिपिंग लाइन एंड बिल्कुल सेंटर से एक स्टैंडिंग लाइन ले आइए, ब्लैक लाइन तक लाकर उसको टर्न कर दीजिए. जे. नाउ के. स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक, फिर सेंटर से यानी कि फर्स्ट ब्लैक लाइन के पास से सेंटर से एक स्लैंटिंग लाइन रेड लाइन तक और अनदर स्लैंटिंग लाइन सेम जगह से यानी सेंटर से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक. के. एंड नाउ एल. स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक और फिर स्टैंडिंग लाइन जहाँ पर आपने एंड किया है ब्लैक लाइन के ऊपर, वहाँ से एक छोटा सा स्लिपिंग लाइन. ओके. एल. We will write alphabet I, J, K, L. Okay. First write date 8/4/21. CW. Draw 3 lines. I. सबसे पहले एक स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ कीजिए रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक. फिर एक छोटा सा स्लिपिंग लाइन रेड लाइन के ऊपर स्टैंडिंग लाइन को टच करते हुए और एक छोटा स्लिपिंग लाइन सेकेंड वाले ब्लैक लाइन पे स्टैंडिंग लाइन को टच करते हुए. ओके. सबसे पहले स्टैंडिंग लाइन, स्लिपिंग लाइन रेड लाइन पे और सेकेंड वाले ब्लैक लाइन पर भी एक छोटा स्लिपिंग लाइन. आई. नाउ जे. सबसे पहले एक स्लिपिंग लाइन रेड लाइन के ऊपर, फिर बिल्कुल सेंटर से बीच से एक स्टैंडिंग लाइन ब्लैक लाइन तक लाकर उसको टर्न कर दीजिए सेकेंड वाले ब्लैक लाइन पे. ओके. स्लिपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक लाकर फिर टर्न करके ऊपर ब्लैक लाइन तक. नाउ के. स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक, फिर जो फर्स्ट ब्लैक लाइन है वहाँ पर पेंसिल रखकर स्टैंडिंग लाइन के बिल्कुल सेंटर पे एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ कीजिए रेड लाइन तक, सेम सेंटर से ही एक दूसरा स्लैंटिंग लाइन सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक, स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक, फिर सेंटर में पेंसिल रखिए यानी कि फर्स्ट ब्लैक लाइन के ऊपर और वहाँ से एक स्लैंटिंग लाइन रेड लाइन तक और फिर सेम सेंटर से ही
अनदर स्लैंटिंग लाइन नीचे वाले ब्लैक लाइन तक। नाउ एल, इसमें भी स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक और फिर एक स्लीपिंग लाइन स्टैंडिंग लाइन को टच करते हुए सेकेंड वाले ब्लैक लाइन के ऊपर। स्टैंडिंग लाइन रेड लाइन से सेकेंड वाले ब्लैक लाइन तक, फिर सेकेंड वाले ब्लैक लाइन पर एक स्लीपिंग लाइन जो कि स्टैंडिंग लाइन को टच करते हुए ड्रॉ करेंगे। ओके, नाउ ये आपका CW है। इस कॉलम में I, इसमें J, इसमें K और इसमें L आपको कंप्लीट करना है। एंड नाउ HW, फर्स्ट राइट डेट 8/4/21, HW ड्रॉ 3 लाइन्स I, J, K, L। ये आपका होमवर्क है। इस कॉलम में I, इस कॉलम में J, इस कॉलम में K एंड इस कॉलम में L कंप्लीट करना है। I hope you all are understand. Bye. Have a nice day.